अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मुहीद फयाज और आप देख रहे हो हमारे यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जो भी व्यूवर्स रोज हमारे वीडियोस देखते हैं, जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है, उन सबको पता होगा कि काफी समय से हम फेसबुक के रिलेटेड वीडियो सीरीज अपलोड कर रहे हैं, लेकिन आज काफी समय के बाद एक प्रोडक्ट की हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। आप सबको पता होगा जो कंप्यूटर्स यूज करते हैं, आज का दौर ही कंप्यूटर्स का है। हर काम लगभग कंप्यूटर से ही किया जाता है। तो आप सबको ये पता होगा, जब वर्कलोड काफ़ी ज़्यादा होता है, अगर आपके पास एक लैपटॉप है तो उसकी कीज़ ख़राब होने का अंदेशा होता है और उसके लिए हम एक एक्सटर्नल कीबोर्ड यूज़ करते हैं। और आप सबको पता होगा और कई वीडियोस में आपने देखा भी होगा, इससे पहले मैं एक कीबोर्ड किया करता था, एक छोटा सा कीबोर्ड। लेकिन कुछ दिनों से पहले ये वर्क नहीं कर रहा है ठीक से। एक बटन दबाते हैं, दूसरा वहाँ पे लेटर चढ़ जाता है या कोई और फंक्शन वो करता है जो हमें नहीं करनी होती है। और ये आप देख सकते हो, ये टूट चुका है और यहाँ से भी आप देख सकते हो ये टूट चुका है। तो कीबोर्ड की हमें ज़रूरत थी, नया कीबोर्ड हमने मंगवाया और कल ही हमारे पास वो पहुँचा है। फ्लिपकार्ट से हमने वो ऑर्डर किया था और आज उसी की हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। सो जो कीबोर्ड हमने ऑर्डर करवाया वो मेरे हाथ में है। जेबरनिक्स का K20 मॉडल इसका है। काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है और सस्ते दाम में मुझे मिला। अगर इस कीबोर्ड की बात की जाए, फ्राइडे 16 सितंबर को मैंने इसको ऑर्डर किया था और कल ही सैटरडे को 24 सितंबर को मैंने इसको रिसीव किया। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए 8 दिन का समय लगा ऑर्डर करने के बाद हमारे तक पहुंचने के लिए। फ्लिपकार्ट से हमने इसको ऑर्डर किया था और सेलिंग प्राइस इसका 349 था और एक एक्स्ट्रा डिस्काउंट हमें 35 रुपीज़ का मिला था और उसके बाद ये 314 को हमें मिलता है। लेकिन 40 रुपीज़ डिलीवरी चार्जेस हमें इसमें चढ़े, तो 354 रुपीज़ में टोटल हमें ये कीबोर्ड पड़ा। तो व्यूअर्स, अगर कीबोर्ड की बात की जाए, बाहर से अभी ये कवरिंग है इसकी और बाहर से इसका लुक ऐसा है। और पीछे से अगर आप देखोगे, यहाँ कई सारे फीचर्स इसके यहाँ पे लिखे गए और यहाँ पे अंदर से अगर आपको दिखेगा 1.2 mm केबल की लेंथ यहाँ पे मिलेगी। USB इंटरफेस, 104 कीज, प्लग एंड प्ले टाइप का ये कीबोर्ड है। तो ये यहाँ पे फीचर्स है, आप इसको पढ़ सकते हो। इसकी मैं एक पिक भी डाल दूंगा, वो आप खुद पढ़ सकते हो। और यहाँ पे फ्लिपकार्ट की तरफ से यहाँ पे रेट शीट लगाया गया है और यहाँ पे हमारा जो एड्रेस है वो इस पे लिखा गया है। तो इसके साथ हमें कुछ नहीं करना है। तो अब हम इसको ओपन करते हैं और अंदर से देखते हैं इसमें क्या मिलेगा। और यहाँ पे और दो फीचर्स विथ रुपी की भी आता है और UV कोटेड कीज इस पे लगे हुए हैं। अब हम इसको ओपन करते हैं, देखते हैं अंदर से क्या होगा। सो व्यूअर्स, अगर देखा जाए तो ये रहा कीबोर्ड, अंदर से एक पॉलिथीन में आता है और ये रही इसकी केबल। अगर केबल की बात की जाए, उतनी फ्लेक्सिबल नहीं है, थोड़ी सी फ्लेक्सिबल ज़रूर है लेकिन उतनी नहीं है जितनी मैंने एक्सपेक्ट किया था। और ये अंदर से कीबोर्ड का लुक है और ये पीछे से आप इसका लुक देख सकते हो। एक क्लोज व्यू भी आपको मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। तो ये आपने क्लोज लुक भी देखा होगा और अब यहाँ कुछ खास नहीं है बताने के लिए। और यहाँ अगर देखा जाए, स्पेस बटन जो है इस पे जेबरनिक्स की ब्रांडिंग की गई है और पीछे से अगर आप देख सकते हो, अगर आप यहाँ थोड़ा सा स्लाइड में इसको रखना चाहते हो, दो स्टैंड्स भी रखे गए पीछे से, इनको आप ओपन करके इसको रख सकते हो। अगर थोड़ा सा आपको थोड़ा सा स्लाइडी टाइप चाहिए, टाइपिंग करने में थोड़ी सी इसमें ईजीनेस आपको फील होगी, तो वो भी इसके लिए रखे गए। और जो इसके बटन है काफ़ी सॉफ्ट है, मज़ा आ रहा है इसमें। जब टाइपिंग हम करेंगे तो मज़ा आएगा। अब हम इसे डायरेक्टली अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करेंगे, लैपटॉप के साथ कनेक्ट करेंगे और देखते हैं सारे जो इसकी कीज़ है वो काम कर रहे हैं सही से या नहीं। तो ये रही इसकी वायर। अब हम इसे डायरेक्टली अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करते हैं। तो आवाज़ आपने सुनी होगी, हमारे लैपटॉप के साथ ये कनेक्ट हुआ है और यहाँ से हम एक वर्ड फाइल ओपन करते हो और यहाँ हम कोशिश करेंगे ट्राई करने की कि हर कोई की इसका वर्क कर रहा है कि नहीं।
जी हाँ, बिल्कुल सारे कीज वर्क कर रहे हैं, एवरीथिंग इज ओके। तो जो भी व्यूवर्स ये लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। जबरनिक्स K20 का जो ये कीबोर्ड है काफी अच्छा है, लो बजट में आपको मिलेगा। 354 में हमें मिला है, हो सकता है आपको इससे कम दाम में भी ये मिल सकता है, क्योंकि जब भी हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं कभी कभार जो ऑफ जो डिस्काउंट परसेंटेज होती है वो कभी ज्यादा होती है कभी कम होती है, या फेस्टिवल्स के मौके पे इससे कम दाम में भी आपको ये मिल सकता है। तो मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कम बजट वाले जो लोग हैं, कम बजट में जो कीबोर्ड लेना चाह रहे हैं तो वो ये ले सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें Zeberniks K20 मॉडल कीबोर्ड का थोड़ा सा आपको रिव्यू बताया। अगर आपको किसी भी तरह ये वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, और अगर आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें।